क्या आपने कभी ऐसा पक्षी देखा है जो असल में पत्थर हो? यह है जापान की एक अद्भुत कला, जिसमें कलाकार साधारण पत्थरों को इतनी खूबसूरती और सजीवता से जानवरों की तरह चित्रित करते हैं कि देखने वाला धोखा खा जाए। इस कला में पत्थरों और चट्टानों को पक्षी, बिल्ली, खरगोश या किसी भी जानवर जैसा बना दिया जाता है। यह सिर्फ कला नहीं, यह है प्रकृति से प्रेम और रचनात्मकता का अद्वितीय संगम। क्या आप पहचान सकते हैं कि ये असली पक्षी नहीं, एक पेंटेड स्टोन है?